journey is unique and fascinating indeed. From Paras Dairy to healthcare, Paras Healthcare, with lots of competition and lots of brothers in between, he has gone to Harvard, he is highly educated, and he has been a doctor. Lekin aaj hum interview kar rahe hain Dharminder Nagar kyunki his dream, his vision, and his impact for the middle class all over India in the healthcare arena is phenomenal. So aaiye chaliye, let's catch up in their flagship Paras Healthcare Hospital in Gurgaon. Hello Dharminder. Hi, how are you? Such a pleasure to have you on our Big Idea. Thank you. Bahut bahut acha lag raha hai to be in this state of the art hospital which is impacting and benefiting so many Indians. Hamare sath share kar lijiye your unique journey, your storyboard from the beginning. I guess I have a very different story to tell. Hi. The story starts from a family that comes from a very rural background. My father being a dairy farmer, and I have six brothers. It's incredible. So all six of us are postgraduates, are highly educated, because my father's view was, unless you postgraduate, you will not do anything else. You will not get into business. You will not do anything else. So be a postgraduate first, and then I'll let you do anything else in life. I have to interrupt, I'm sorry, but ye kafi interesting hai because he was from such a humble background. Lekin even at that time immemorial, he had this feeling ki education is it. Yeah, huh? Because I think the biggest regret in his life was that he could not get education. He was forced to leave his house when he was 10, 12 years old to earn a living in Delhi. He came at that age? He came at that age. And at 10 or 12, Dharminder, I'm getting chills. Yeah, he came to Delhi. And he worked with his hands. And how he built Paras Dairy to a household name. Exactly. Dharminder, हमारे साथ एक कहानी सुना दीजिए about your dad and Paras Dairy. मेरे पिताजी बचपन में उन्होंने घर छोड़ा. उनको घर छोड़ने की मुसीबत या नौबत इसलिए आई कि he had to earn a living. उनको रोजगार ढूंढना था. रोजगार ढूंढने के लिए वो दिल्ली आए. लेकिन हमेशा से उनके दिमाग में एक बात रही कि मैं ज़िंदगी भर किसी और के लिए काम नहीं करूँगा. एक डेयरी में काम करने की बजाय एक डोरी ऑन करूँगा. और उन्होंने 1960 में ये प्रण लिया कि मैं खुद एक बिजनेसमैन बनूँगा, एक डेयरी एंटरप्रेन्योर बनूँगा. और वो चंद वर्षों में दिल्ली को सबसे बड़े प्राइवेट सेक्टर में दूध पिलाने वाले आदमी बन गए. उन्होंने ज़िंदगी में ये नहीं देखा कि वो छोटे हैं या छोटी जगह से आए हैं. सबसे बड़ी अच्छी बात उनकी ये थी, जो भी काम करना था वो कर रहा है. और सबसे अच्छी बात मैं आपको उनको बताऊं, कि अगर वो प्रधानमंत्री से मिल रहे हैं या नाली साफ करने वाले आदमी से मिल रहे हैं, उनका काम करने का तरीका, उनका बात करने का तरीका एक ही था. मैं ये चीज़ खुद एक मुख्यमंत्री के शब्दों से मैं सुन चुका हूँ कि वो मुझसे बड़े बदतमीज़ी से बात करते थे. वो बड़े कहते थे कि अरे यार तू कैसा बात. और वो उसी तरीके से, उसी प्यार से या उसी तरीके से या उसी लहजे से किसी से भी बात करते थे. उनको ये, उनको ज़िंदगी में ये नहीं लगता था कि कोई बड़ा आदमी है या छोटा आदमी है. उनका संघर्ष, उनकी जीवन में जो संघर्ष रहा, उस संघर्ष ने उनको एक ही चीज़ सिखाया, हर आदमी, हर इंसान एक इंसान पहले. उन्होंने उसको उसी लेवल पर इंटरेक्ट किया. किसी को छोटा नहीं देखा, किसी को बड़ा नहीं देखा. और वो हम चीज़ हम एज अ फैमिली थोड़ा बहुत इम्बाइब इम्बाइब करना चाहते हैं. अच्छा, टेल मी Dharminder, ही मस्ट बी सो प्राउड स्पेशली ऑफ यू. ही वाज वेरी प्राउड ऑफ मी, बट लेकिन उनको कभी लगता था कि ये पढ़ता ही रहेगा, ये काम भी करेगा. उनको लगा कि यही थॉट की भाई तुम यार पढ़ाई को बहाना तो नहीं इस्तेमाल कर रहे हो. मैंने कहा नहीं नहीं, मैं इंग्लैंड घूमने नहीं गया हूँ. वैसे एक्चुअली मैं घूमा बहुत. You're honest on international, national TV, I like it. But it's just so incredible. So, कि क्या संस्कार, क्या कल्चर. And you know, Dharminder, the fascinating thing is all the people we've interviewed on the Big Idea, the profound effect, modest backgrounds, their fathers have had on them. Yeah. That is the Indian संस्कार. That is the Indian culture.
और हमारे संस्कार जो हमें इनहेरिट हुए हैं उसमें सबसे बड़ा संस्कार ये है कि ट्रीट एवरीबडी इक्वली. और उसी चीज़ को मैं हेल्थ केयर में लेके आया हूँ कि सबको सामान्य नज़रों से देखना है एंड ट्राई टू सर्व एज मेनी पीपल एज पॉसिबल. It truly is your passion. Yeah. But I want to ask you, you were a doctor. Why did you still then get into this? Or how did you get into the healthcare industry terms of such an epic manner? I think like everyone else, I wanted to go abroad, post-graduation karne ke liye. इंग्लैंड में गया, एग्जाम पास किया और प्रैक्टिस करने लग गया. लेकिन प्रैक्टिस करते वक्त मुझे रियलाइज़ हुआ कि मेरा पैशन शायद गोरों को ट्रीट करने का नहीं. एंड कितने साल आपने ट्रीट किया? आई वर्क 1.5 years एज अ डॉक्टर. लेकिन तभी मुझे एक्चुअली विद इन 6 months आई रियलाइज कि यार आई एम नॉट कट आउट टू डू द जॉब आई एम डूइंग, दिस इज नॉट फॉर मी. लेकिन मुझे ये नहीं पता था मैं करना क्या चाहता हूँ. क्या नहीं करना चाहता हूँ तो बड़ा आसान आंसर था मेरे लिए. Beautiful. So I went to Imperial College post that. And that is such a fantastic college. मैंने कहा कि भाई कम से कम ये देख लूँ कि हेल्थ केयर में मैं एज अ डॉक्टर प्रैक्टिस नहीं करना चाहता हूँ तो हेल्थ केयर मैनेजमेंट, मैनेजिंग हेल्थ केयर, बीइंग अ डॉक्टर, दैट बैकग्राउंड गेव मी दैट इनसाइट. सो दैट्स वेयर द पिवट केम, दैट इज द पिवटल फैक्टर केम. मैंने कहा कि भाई इंग्लैंड में इफ आई डोंट वांट टू प्रैक्टिस एज अ डॉक्टर मेबी आई यूज दिस अपॉर्चुनिटी टू अंडरस्टैंड हेल्थ केयर इन इट्स होल. Exactly correct. So in Imperial College, they taught us about not only healthcare in the UK, they taught the global perspective of healthcare. So I got a benchmarking comparative of a global healthcare scenario. My God. So that is then on where the journey began of Paras Healthcare. Acha, aaj to hum hai aapke flagship Paras Healthcare Hospital. Share ke lijiye, how did it happen? Funding kis tarah se mila? How were you able to make your dream vision come true? I think after all my education, my family was getting fed up of me. क्योंकि बाकी भाइयों तो काम कर रहे थे. बाकी सब तो काम कर रहे थे. मैं पहले इंपीरियल कॉलेज लंदन चला गया, फिर बिट्स पिलानी चला गया एमफिल करने. तो उनको लगा कि भाई educational band. No, actually, I was, to be honest, I was not big on education that way. Since I didn't know मुझे करना क्या है, तो मैंने कहा कम से कम पढ़ाई लिखाई तो आती है, वही कर लेता हूँ. So at least I knew कि मैं पढ़ सकता हूँ, पढ़ाई कर सकता हूँ. एंड आई डिड माई MPhil. फिर मुझे देन आई वॉज काइंड ऑफ स्टक कि भाई अब कितनी डिग्री करूँगा यार. तो वंस आई डिड ऑल ऑफ दैट, आई स्टार्टेड लुकिंग टू सेट अप अ हेल्थ केयर एंटरप्राइज. वो मेरे दिमाग में हमेशा ही था. और मिडिल क्लास को इम्पैक्ट करना, हाउ वाज इट के आपने सोचा मिडिल क्लास लोगों के लिए? ये नहीं है कि द अपर स्ट्राटा और द लोअर स्ट्राटा. आई नेवर कुड आइडेंटिफाई विद द अपर स्ट्राटा. ओके. सिंस आई कम फ्रॉम वेरी हम्बल बैकग्राउंड, तो आई वांटेड इम्पैक्ट एज मेनी पीपल एज पॉसिबल. अनफॉर्चुनेटली आई एम इन बिजनेस, देयरफॉर आई हैव टू मेक मनी, आई हैव टू बी प्रॉफिटेबल. सो मैं सब गरीबों का तो इलाज नहीं कर सकता. एंड यू आर ऑनेस्ट. अमीरों को मैं कोई ज़्यादा इलाज करने के लिए बहुत लोग हैं, उनके पास बहुत ऑप्शंस हैं. तो मैं आई डोंट वांट टू बी एन ऑप्शन. मैं उन लोगों को सर्व करना चाहता हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सर्व करना चाहता हूँ जो सोसाइटी में, जिनके प्रति लोगों का रवैया ये रहा है कि भाई मिडिल क्लास को क्यों सर्व किया जाए, कौन सर्व करेगा. लेट्स लुक फॉर रिच, लेट्स लुक फॉर अपर क्लास. आई वॉन्ट टू सर्व द मिडिल क्लास. लेकिन ये नहीं है कि मिडिल क्लास को सर्व कर रहा हूँ तो सर्विसेज में कोई कॉम्प्रोमाइज़ है या क्वालिटी में तो भी कोई कॉम्प्रोमाइज, वो हो ही नहीं सकता. तो आप ये देखें, मेरा आज फ्लैगशिप हॉस्पिटल जो है It's been designed by a German architect. It's beautiful. Now, it doesn't mean कि हम लोग अपनी लॉबी, आप देखिए हमारी लॉबी को देखिए, इट इज जस्ट फुल ऑफ पीपल. इट इज नॉट हेयर टू इम्प्रेस यू. हेल्थ केयर का मतलब ये नहीं कि इट्स अ लवली एनर्जी. वी डू नॉट वॉन्ट हेल्थ केयर टू लुक लाइक अ होटल. आई एम नॉट इन होटल बिजनेस. आई डोंट वॉन्ट टू बी इन होटल बिजनेस. आई वॉन्ट टू बी इन अ बिजनेस टू सर्व पीपल, टू ट्रीट पीपल, लोगों का इलाज करें, उनको जल्दी से जल्दी घर भेजें, और जितने ज़्यादा लोगों का इलाज कर पाएँ सबसे बेहतर. तो मेरा विजन और मिशन यही रहा है कि सर्व पीपल, सर्व एज मेनी पीपल एज पॉसिबल, एंड सर्व द वाइडेस्ट स्पेक्ट्रम ऑफ सोसाइटी. और हेल्थ केयर में आप देखिएगा कि पारस ने ये चीज़ अचीव की है कुछ हद तक. अभी और मुकाम बाकी हैं और मंजिलें बाकी हैं, लेकिन कहीं ना कहीं हमने एक इम्पैक्ट छोड़ा है. और जहाँ भी गए हर सेगमेंट ऑफ सोसाइटी में कुछ ना कुछ किया है, टच किया है लोगों को, सर्व किया है लोगों को, और वो एंडेवर चलता रहेगा.
पारस हेल्थ केयर में आप देखिएगा, गुड़गांव में फैसिलिटी में मैं कहूँगा कि ना टेक्नोलॉजी ना इंफ्रास्ट्रक्चर किसी से भी कम है। हाँ, हम लोग शैंडलेयर नहीं लगाते अपनी लॉबी में। मुझे लगता है शैंडलेयर लगाने से दिखता अच्छा है, लेकिन आई बिलीव इट इज मोर ऑर लेस अ क्राइम टू इंक्रीज कॉस्ट ऑफ हेल्थ केयर। How were you able to make your dream come true with this hospital? आपको funding किस तरह से मिला? Family ने support किया या how were you? As I said, कि family realized कि यार ये कुछ करेगा नहीं, they gave me a corpus of fund. Okay. कि भाई ये amount of money है, now take you keep that, yeah. you keep studying. Okay. Oh. Or you start some work. मैंने कहा मैं hospital तो खोलना ही चाहता हूँ, और मैं एक hospital खोल रहा हूँ. My family was bit confident, but not too confident कि यार ये क्या करेगा? At what age were you? ये पूछा। I was 30 something. Ah, see, it's not because like I had, I was not a very young horn, but I was very young in terms of doing something as a business or as an enterprise or as a social enterprise. मैंने कभी कुछ किया नहीं था। पढ़ाई लिखाई तो कर ही लेता था मैं। पढ़ाई लिखाई की, क्रिकेट खेला, गोल्फ की। And are you one of the youngest in the whole brood of brothers? Yeah, I'm the only fourth one. Good one, I love it. So, for us, the journey has been tremendous. We've set up a benchmark for ourselves and everybody else in healthcare. Around, क्योंकि ये शेयर कर लीजिए क्या-क्या benchmarks? So benchmark ये है कि आप middle class को serve कर सकते हो effective cost में। Correct. Without compromising quality. Technology, quality. बिना कॉम्प्रोमाइज किए आज मैं ये कह सकता हूँ कि अगर मेरे आप दैट इज द मोमेंट ऑफ प्राइड और मैं ये कह सकता हूँ मेरी क्वालिटी, मेरी सर्विस क्वालिटी, मेरी क्लिनिकल क्वालिटी किसी से कम नहीं है। हाँ, अगर आप मेरी कैफेटेरिया या मेरे शैंडलियर्स को कॉपी करना चाहेंगे या कहना चाहेंगे कि मेरा शैंडलियर किसी और के शैंडलियर से छोटा है, तो वाकई छोटा है, मेरे पास है ही नहीं। लेकिन आप कहेंगे कि मेरा MRI, मेरा CT स्कैन, मेरा कैथ लैब, मेरे क्लिनिकल डॉक्टर्स, इट्स ऑल ऑन पार विद ऑल द नॉट ओनली ऑन पार, आई वुड कंपीट अगेंस्ट एनीवन इन दिस कंट्री। यू आर दैट कॉन्फिडेंट? आई एम नॉट ओनली दैट कॉन्फिडेंट बिकॉज़ वी बेंचमार्क। हमारे पास लगभग 400 पैरामीटर्स हैं जिसको हम डेली मॉनिटर करते हैं। वो क्लिनिकल क्वालिटी पैरामीटर हैं, वो सर्विस क्वालिटी पैरामीटर हैं, वो सोशल पैरामीटर हैं। I can tell you with pride. Share with me all three in detail. Clinical में क्या-क्या? अब जैसे clinical में आप simple देखिए। हाँ। Infection rate क्या है? Surgery में infection rate क्या है? Post-operative care क्या है? मेरी nurse ने patient को कितने minute में देखा? मेरे doctor ने कितने minute में देखा? मेरे डॉक्टर्स ने नोट्स ढंग से डाले हैं कि नहीं? मेडिसिन ठीक डाली हैं कि नहीं? नर्स ने उस मेडिसिन को टाइम पे दिया है कि नहीं? कोई क्लिनिकल चेक कर रहा है कि नहीं? कोई वुंड इन्फेक्शन है कि नहीं? आई मीन इफ देयर इज अ पैरामीटर इन हेल्थ केयर टू बी मॉनिटर्ड, वी आर मॉनिटरिंग इट। सो मैं ये नेक्स्ट वन यू सेड आफ्टर क्लिनिकल सर्विस पैरामीटर। सर्विस पैरामीटर हां, तो आप ये कहिए मेरे हॉस्पिटल में आप आते हैं, ओपीडी में आप डॉक्टर को दिखाना है। हां, वी विल मेजर कि ओपीडी में डॉक्टर को दिखाने के लिए आपको कितने मिनट लगे। हमने सर्विस स्टैंडर्ड्स बनाए हुए हैं कि विद इन 30 मिनट्स यू हैव टू सी अ डॉक्टर, यू शुड बी एबल टू सी अ डॉक्टर। ये नहीं कि दो घंटे वेट कर रहे हैं। ये नहीं है कि हमारे यहाँ हम लोग सुपरस्टार कल्चर को, स्टार कल्चर को एक्चुअली ढंग की नज़रों से मैं नहीं देखता हूँ। अच्छा। मैं नहीं चाहता कि पेशेंट बैठा है बिकॉज एक स्टार डॉक्टर है और उसके पास 50 लोग बाहर बैठे हुए हैं दरबार लगाए हुए। वो मेरा आइडिया नहीं है हेल्थ केयर का। मेरा आइडिया हेल्थ केयर का है कि आप कोई भी हो, किसी भी सेगमेंट ऑफ सोसाइटी से जाते हैं, जब आपको आधा घंटा बोला गया है वेट करने के लिए, आधे घंटे में डॉक्टर विल सी यू, अ ग्रेट डॉक्टर विल सी यू। मैं प्राइड के साथ कह सकता हूँ कि मैंने जो सबसे पहली हायरिंग की थी एज अ क्लिनिशियन, मैंने डॉक्टर वी एस मेहता की थी, हु वॉज डायरेक्टर ऑफ एम्स इन न्यूरोसर्जरी। ही इज नॉट ओनली द कंट्रीज, दैट इज नॉट अ कंट्रीज लीडिंग न्यूरोसर्जन बट वर्ल्ड्स लीडिंग न्यूरोसर्जन। हाउ डिड यू गेट इट? आई थिंक आई वॉज काइंड ऑफ नाइव एंड मे बी ओवर कॉन्फिडेंट। मैं डॉक्टर साहब के पास गया कि मैंने कहा मैं जिंदगी में दो काम करना चाहता हूँ सर, कि मिडिल क्लास को हेल्थ केयर देना चाहता हूँ, मैं सर्विस करना चाहता हूँ, मैं लोगों को चीट नहीं करना चाहता, मैं इस गेम में नहीं हूँ कि आई विल मेक द बिगेस्ट द बोल्डेस्ट लुकिंग बिल्डिंग, लेकिन मैं आपको प्रॉमिस ये कर सकता हूँ सर, आई विल सपोर्ट यू इन ईच एंडेवर फॉर क्लिनिकल एक्सीलेंस। एंड ही वाज सोल्ड आउट एंड आई थिंक इट वाज वन ऑफ दोज थिंग्स दैट इट वाज अ ब्लेसिंग फॉर हिम टू बिलीव मी।
and for you to get in. Yeah, because main to naive tha, maine kisi bhi, mera koi proven track record nahi tha. Exactly. In fact, mostly a dream and a vision. Dream and a vision, yeah. And mostly unproven track record. Can you imagine? And him joining you then set the precedence. It set the precedence ki agar ye aadmi Paras join karta hai, तो और बाकी सब क्यों नहीं सोच सकते और बाकी लोग उन लोग उन्होंने शायद मेरे अंदर कुछ ऐसी चीज देखी जो शायद मैंने भी अपने आप में नहीं देखी थी उनका फेथ मेरे में मुझे कॉन्फिडेंस दिया मुझे और इरादे मजबूत करने की हिम्मत दी तो मेरे मजबूत इरादे उस वाक्य से ज्यादा हुए कि हाँ मैं कर सकता हूँ लोग मुझ में बिलीव करते हैं और सोसाइटी के लिए मैं इम्पैक्ट करूँ इम्पैक्ट अच्छा हमारे साथ शेयर कर लीजिए धर्मेंद्र आज कितने पारस हेल्थ केयर हॉस्पिटल्स हैं सो वी आर ऑलरेडी ऑन टू आवर सिक्स्थ वन और हमने गुड़गांव के बाद दिल्ली में एक हॉस्पिटल बनाया बिहार में हमारे पास दो हॉस्पिटल्स हैं वी आर द लार्जेस्ट प्राइवेट हेल्थ केयर प्रोवाइडर इन बिहार करेक्ट वी हैव जस्ट ओपन्ड अनदर फैसिलिटी इन पंचकुला ओके एंड होपफुली फ्यू मोर टू कम इन द इयर्स अहेड बिहार के बारे में हमारे साथ थोड़ा शेयर कर लीजिए इंटरेस्टिंग एनेक्डोट्स बिकॉज़ इट्स क्वाइट फैसिनेटिंग योर टू कैसे चूज किया था जो जगह आपने किया है देखिए मैंने जब भी कोई जगह चूज की है आई हैव ऑलवेज टेकन अ कॉन्ट्रेरियन पोजीशन जब मैंने गुड़गांव चूज किया था यहाँ कोई हॉस्पिटल नहीं बनाना चाहता था बिकॉज सबको लगता था कि गुड़गांव डजंट नीड अ बिग लार्ज हॉस्पिटल इनफैक्ट इंडस्ट्री के लोगों ने मुझसे यही कहा था व्हेन आई वाज वेरी यंग उनका ये लड़का नाइव है नया है तो एटलीस्ट हम उसको एडवाइस देते हैं कि प्लीज़ गुड़गांव में मत खोलना कहीं और हॉस्पिटल खोल लेना बट आई थॉट दैट आई कुड सी सेंस समथिंग इन गुड़गांव दैट इट वाज गोइंग टू एक्सप्लोर एंड इनफैक्ट आई बिल्ड अ हॉस्पिटल 250 बेड्स हॉस्पिटल और उस जमाने में 250 बेड हॉस्पिटल्स इन गुड़गांव वाज थॉट टू बी अ वैक जॉब कि भाई आप पागल हैं क्या और आज देखोगे तो देयर इज नॉट इवन एनफ एब्सोल्युटली इनफैक्ट पोस्ट फैक्टो आई रिग्रेट कि मैंने बड़ा नहीं बनाया बिहार के बारे में लोगों का ये कहना था कि यार वहाँ क्राइम है वहाँ स्टेबिलिटी नहीं है वहाँ गरीब लोग रहते हैं और बिहार में हेल्थ केयर नहीं चलेगी और आप तो बिहार से भी नहीं हैं मैंने कहा मैं जाना ही वहाँ चाहता हूँ जहाँ दूसरा आदमी ना जा सके ना जाना चाहे आई वॉन्ट बी इन द सेगमेंट ऑफ सोसाइटी वेयर पीपल आर अफ्रेड टू सर्व द पीपल देयर पीपल हु हैव नॉट टेकन अप द चैलेंज तो अगेन बिहार के बारे में मुझे यही कहा गया प्लीज़ आप वहाँ हॉस्पिटल ना खोलें खोलेंगे तो आप परेशान होंगे खोलेंगे तो आप यू विल फेस लॉट्स ऑफ चैलेंजेस आई डिड फेस ऑफ लॉट ऑफ चैलेंजेस आई लिटरली वी हैड टू टेक वी स्पेंड मोर मनी इन बिहार देन वी वुड हैव स्पेंड इन दिल्ली वी हैड टू ट्रैवल द वर्ल्ड टू गेट द बेस्ट डॉक्टर्स टू बिहार और आज मैं प्राउडली कह सकता हूँ कि मेरे पास जो क्लिनिकल टैलेंट बिहार में है वो बेस्ट इन द कंट्री तो है ही है इट्स अप टू द वर्ल्ड स्टैंडर्ड्स सो मेरा कार्डियोलॉजिस्ट पटना में बैठा सिर्फ रेडियल एंजियोग्राफी करता है जो आज एनसीआर में 100% कोई नहीं करता है तो मैं आपकी एंजियोग्राफी की लेंथ ऑफ स्टे सिर्फ वन डे है मेरे पास पटना में इफ़ यू कैन गेट एडमिट इन द मॉर्निंग वील डू योर एंजियोग्राफी बाई इवनिंग यूर एट होम आप घर जा सकते हैं नो एक्स्ट्रा कॉस्ट लेटेस्ट टेक्नोलॉजी इसलिए मैं ये कहना ज़रूर चाहूँगा कि कभी भी ज़िंदगी में हमने मिडिल क्लास को सर्व करने का वादा ज़रूर किया है लेकिन शॉर्ट चेंज करने का वादा नहीं किया है वी विल प्रोवाइड देम द बेस्ट क्लिनिकल केयर वी विल प्रोवाइड देम द बेस्ट सर्विसेज दैट इज़ अवेलेबल एनीवेयर How were you able to do funding? Kis tarah se funding for the other hospitals work? It has been all once I received my corpus of fund initially, which was very short. I love it. Thank you. It has all been self-generated. Another universal source has come down to you for you to enable Because that, I think mujhe lagta hai ki God has been so kind Incredible. And so supportive. क्योंकि भगवान ने कहा कि यार ये आदमी कुछ करना चाह रहा है जिंदगी में तो शायद इसको थोड़ा सा सपोर्ट करो एग्जैक्टली थोड़ा तो मदद करो मेरे पास अनलिमिटेड फंड्स नहीं थे मेरे पास ऐसा कोई सोर्स नहीं था कि मैं मेरे पास 30 साल की कोई ऐसी हेरिटेज नहीं थी कि भाई हेल्थ केयर में आपके पिताजी भी डॉक्टर थे आपकी फैमिली वाले डॉक्टर थे या इस इंडस्ट्री में तो कुछ था इसमें कुछ नहीं था सिर्फ ये था कि मेरा एक पैशन था कमिटमेंट थी एक अपने आप से वादा था कि मैं हेल्थ केयर करूँगा तो इसलिए करूँगा क्योंकि इट्स नॉट अनदर बिजनेस फॉर मी इट इज़ समथिंग दैट आई फील बिलीव इज समथिंग दैट आई नीड टू डू अंदर से मेरे अंदर एक अभिव्यक्ति थी कि ये काम मुझे करना है मैं करना चाहता हूँ
और मुझे लगा कि शायद मैं एक ऐसा आदमी हूँ जो कुछ कंट्रीब्यूट कर सकता है सोसाइटी के लिए, और मैं हेल्थ केयर के प्रति एक ऐसी जिम्मेवारी महसूस करता हूँ कि हेल्थ केयर इज़ नॉट ओनली अ बिजनेस, इट इज़ अ सोशल एंटरप्राइज। आप जब तक लोगों का ध्यान नहीं रखेंगे, सोसाइटी का फैक्टर नहीं करेंगे, तो चाहे आप कितना बड़ा हॉस्पिटल खोल लें, मुझे लगता है कि ये ठीक नहीं है। हेल्थ केयर डिजर्व्स नीड्स सोशल कॉन्शियसनेस। एब्सोल्युटली। आगे क्या सोचे फॉर पारस हेल्थ केयर? पारस हेल्थ केयर नॉर्थ इंडिया मार्केट को ही केटर करना चाहती है, बिकॉज मुझे लगता है कि यहाँ सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। यूपी, बिहार, मध्य प्रदेश, इन्हीं स्टेट्स को केटर करना चाहता हूँ मैं, हरियाणा, पंजाब। तो मेरा मानना यह है कि अगले 10 सालों में पारस लगभग 4,500 बेड्स चला चुका होगा, स्टार्ट कर चुका होगा, और सोसाइटी में एक मेजर हेल्थ केयर प्रोवाइडर होगा। और हेल्थ केयर प्रोवाइडर जस्ट की नंबर्स में नहीं, सिर्फ यही नहीं कि बेड्स खोल दिए हैं या हॉस्पिटल्स खोल दिए हैं, जहाँ जहाँ हम हॉस्पिटल खोलेंगे वहाँ वहाँ हम सोसाइटी में इम्पैक्ट डालेंगे, वहाँ वहाँ लोगों की जिंदगियाँ तब्दील करेंगे, वहाँ वहाँ लोगों की फैमिलीज़ को इम्पैक्ट करेंगे और जान बचाएंगे। तो इसीलिए मैं चाहता हूँ कि हेल्थ केयर में एक सोशल कॉन्शियसनेस रखी जाए, एक कमिटमेंट रखी जाए, एक लोगों से वायदा किया जाए कि हाँ हम हेल्थ केयर कर रहे हैं, हम इसे एज अ बिजनेस भी कर रहे हैं, लेकिन नॉट एट द कॉस्ट ऑफ पीपल, नॉट एट द कॉस्ट ऑफ सोसाइटी, नॉट एट द कॉस्ट, एट एनी कॉस्ट। हम एज अ पारस वी हैव प्रूव्ड कि आप हेल्थ केयर कर भी सकते हैं, हॉस्पिटल चला सकते हैं, ग्रेट क्वालिटी दे सकते हैं, कमिटमेंट के साथ दे सकते हैं, मिडिल क्लास को सर्व कर सकते हैं, और प्रॉफिटेबल भी हो सकते हैं। आप सब कुछ कर सकते हैं, और मैं यही चाहूँगा अपने आप से, अपने आप की कमिटमेंट से मैं वेवर ना करूँ, इस अपने मिशन से डिविएट ना करूँ, और इस अपने विजन से कभी ज़िंदगी में डिविएट ना करूँ। तो इसी चीज़ को कंटिन्यू करते रहें, लोगों को सर्व करते रहें, हेल्थ केयर प्रोवाइड करते रहें, वहाँ वहाँ हेल्थ केयर प्रोवाइड करें जहाँ लोगों के पास हेल्थ केयर नहीं है, और ज़िंदगी में ये कमिटमेंट बरकरार रखें। एंड रेस्ट इज़ अप टू गॉड, अप टू अदर पीपल टू सपोर्ट अस, एंड दैट इज़ अबाउट इट। इन क्विक थ्री वर्ड्स, व्हाट एडवाइस कैन यू गिव एज ब्यूटिफुली एज यू बीन एबल टू अमलगमेट द पैशन अलॉन्ग विद द कॉन्शियसनेस एंड द मिशन? आई थिंक सबसे पहले मैं सबसे ज़्यादा एडवाइस तो सिर्फ एक ही दूंगा कि जस्ट मेक श्योर कि जो आप कर रहे हो वो सिर्फ एक नई बिजनेस स्ट्रेटजी है, सिर्फ इसलिए ना करो। फाइंड योर पैशन, चाहे आपको 10 साल ज़्यादा लग जाए जैसे मुझे लगे, लेकिन फाइंड योर पैशन। वंस यू फाइंड योर पैशन, थिंग्स फॉल इनटू प्लेस। विदाउट फाइंडिंग योर पैशन, डूइंग वर्क इज आई थिंक इज अ यूजलेस एक्सरसाइज। आई डोंट फाइंड इट इज़ अ वेरी ग्रेट एक्सरसाइज। विदाउट पैशन आई बिलीव देर इज नथिंग इन दिस वर्ल्ड। पैशन मेक्स यू, हेल्प्स यू वेक अप एवरी डे, डू द जॉब इवन इन द हार्डेस्ट सर्कमस्टेंसेज, टू फेस द डे एंड से नहीं आई लव दिस, आई वॉन्ट टू डू दिस, एंड आई थिंक देर इज नथिंग बेटर देन दैट। Thank you so much, Dharminder. Wish you all the best with Paras Healthcare. Thank you so and much. And may you impact and help out more and more people across India. Thank you so much. I need all the wishes. Thank you Thank so much. You. Lovely Take once care. Again. Bye. God bless. Thank you.